भैंसों से बारिश के चक्कर में ट्रेन छूट गई यार। भाई मैं तेरे से बाद में बात करता हूँ। सर निजामुद्दीन एक्सप्रेस निकल गई क्या? निजामुद्दीन एक्सप्रेस क्या 45 मिनट लेट है? भाई मिल गई 45 मिनट लेट थी। हला सिगरेट पीने का टाइम मिल गया यार। ट्रेन छुट्टी बात हम गांड मार रहे हैं। टैक्सी चल मैं तेरे को छुट्टा मारने के बाद फोन करता हूं थोड़ी देर में। कहाँ जाना है? नहीं जाना है, कहीं नहीं जाना है। सर बस यहीं पे है। अरे घुस मत यार। सर एक बार बताइए तो सही, जाना कहाँ है? सर टैक्सी बस ये है? नहीं अच्छा और कुछ चाहिए? खंचा लड़की, होटल, एक नंबर मसाज, कुछ भी सर। सर अच्छा कहीं तो जाना होगा ना? सर नहीं कहीं नहीं जाना यार। तो मुझे ये बता सिगरेट कहाँ मिलेगी ये बता। सर बस वो पैक के पीछे। चल ठीक है। टैक्सी रेडी। कहाँ छोड़ दो सर? भाई अगर मेरे को टैक्सी चाहिए होती तो मैं तेरे पास खुद आता ना। वो तो चल मेरे को अंधेरी छोड़ दे। हाँ साला तुम टैक्सी वालों के लिए कानून होना चाहिए कि कोई भी टैक्सी वाला अगर 4 बार से ज्यादा किसी की गांड में घुसा तो तुम्हारी गांड में साला 500 रुपए का फाइन डलना चाहिए। अबे दिमाग का भोसड़ा कर देते हो यार तुम लोग टैक्सी कर करके। और साला अगर कोई तैयार हो जाए जाने के लिए तो जिंदगी में तुमको मीटर से नहीं जाओ। सर बस इतनी सी बात। सर अपन इज्जत का खाता है, मीटर से ही ले चलेंगे, ना एक पैसा कम ना ज्यादा। ओके सर? भाई अब तू कान खोल के सुन। मैं बॉम्बे से नहीं, मैं अंधेरी जा रहा हूँ, लेकिन तेरे से भिखारी के साथ मैं जिंदगी में कभी नहीं जाऊंगा। मैं किसी और के साथ चला जाऊंगा। मेरे को तो लग रहा है तू भिखारी बस नहीं चोर भी है यार। अब निकल यहाँ से, भाग यहाँ से। सर दुख इस बात का नहीं है कि आप मेरे साथ जाना नहीं चाहते। दुख तो इस बात का है कि आपने मुझे भिखारी और चोर समझा। अब मैं ही आपको अंधेरी छू दूंगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। क्या मैं मादक चोर? भाई मैं माँ कसम खा रहा हूँ, मैं दिल्ली जा रहा था यार। भाई मेरी बहन की शादी है कल यार। अरे मेरी तरफ जो उठा है तन के कट के वही हाथ गिरा बदन से। सामने आए किसी का जिगर है, हाँ सामने आए किसी का जिगर है।